क्रमांक तीन अध्यक्ष महोदय अमृत योजना अंतर्गत जो भूमिगत गटरा योजना अकोला को दी गई उसमें बहुत ज्यादा अनियमितता है खास तौर से तो योजना में जो 735 करोड़ की योजना है उसके अंदर ठेकेदार ने 13 परसेंट बिलो जाकर उसके अंदर वो टेंडर भरा एक तो उसकी गुणवत्ता की भी हमको कुछ करनी होगी मंत्री महोदय कि इतनी कम बिलों में इतने लोअर्स में जाकर वो काम करेगा उसकी गुणवत्ता होंगी कि नहीं होंगी क्योंकि पहली जो योजना जो शुरू हुई थी अमृत योजना की अभी दो साल भी पूरे नहीं हुए तो उसका मेंटेनेंस शुरू हो गया तो गुणवत्ता के ऊपर खास तौर से उसको ध्यान देना होगा कि एक बड़ी योजना है शहर में ऐसी योजना बार बार लागू नहीं होती है और दूसरी बात कि वो योजना के अंदर चालीस के महानगर का हिस्सा जाएगा वो महानगर मैं पिछले आमदार बनने से पहले पिछले तीन बार तीन टाइम में महानगर का सदस्य था मेरे पंद्रह साल के राज्यकाल के कार्यकाल के अंदर आज तक महानगर पालिका ने पंद्रह हजार का कलवट भी उसकी नीति से नहीं बनाया तो इतनी बड़ी योजना के अंदर अपना इतना बड़ा हिस्सा कहाँ से गिराएंगे और दूसरी बात के मंत्री महोदय अध्यक्ष महोदय दूसरी ये बात है कि वो इतनी बड़ी योजना है और नव्वे टक्के मेरा पूरा मतदार संघ की योजना के अंदर वो योजना में जाएगा और सब तरह से गली से लेके रास्ते बड़े रास्ते सभी उसमें खोदे जाएंगे वो जो रोड टूटेगा उसकी दुरुस्ती का जो टेंडर डीएमआर के तरफ जो रुका हुआ है जो जानबूझ के उसको रोका गया पता नहीं क्या कारण है उसके पीछे रोकने के पीछे भी आज तक उसका डीपीआर तैयार नहीं हुआ उसमें इतनी त्रुटियां निकल रही है बार बार वो इंजीनियर बैठ के वहां त्रुटियां निकालते हैं योजना उसको अमल में नहीं लाने के लिए तो मेरी आपसे विनंती है अध्यक्ष महोदय कि उसके अंदर उसको फंड दिया जाए और ये भी वर्कआउट में इश्यू हो गया गटर योजना का लेकिन उसके अंदर फंड नहीं है वो फंड भी इशू नहीं हुआ महानगर पालिका अपना हिस्सा कहाँ से देंगी उसके बाद में अगर हिस्सा उसके बाद में ये रोड फूटेंगे तो रोड बनाएगा कौन तो जब रोड ही रोड फूट जाएंगे तो रोड बनाएगा कौन अध्यक्ष महोदय तो उसके लिए मैं आपके सामने खड़ा हूँ कि इतनी ज्यादा अनियमितता योजना के अंदर है अकोला वासी तरस रहे कि हमारे यहाँ भी गटर योजना आएंगी वाशिम जैसे छोटे गांव के अंदर गटर योजना शुरू हो गई लेकिन अकोला महानगर पालिका रहने के बाद में आज तक गटर योजना का कोई नाम और निशान नजर नहीं आ रहा कई दिनों के बाद में योजना आई तो उसमें ठेकेदारो उसमें महानगर पालिका का चालीस टक के हिस्सा और वो महानगर पालिका सिर्फ टैक्स के नाम से आकोला शहर को लूटती है आज तक मूलभूत सुविधाओं के नाम पे महानगर पालिका ने किसको कुछ नहीं दिया तो चालीस तक वो अपनी योजना का पैसा उस पर कहा से डाले क्या, क्या सरकार उसको वापिस कोई उनकी उनकी मदद करेगी मेरा ये सवाल है अध्यक्ष महोदय कि मैं मंत्री महोदय से भी पूछना चाहता हूँ कि वो जो रोड जो जो गठो योजना के चलते वो रोड फूटेंगे तो रोड बनाएगा कौन उसका आरा खड़ा कहा तैयार हुआ उसके पैसे कहा मंजूर हुए यहाँ गटर योजना का वर्क ऑर्डर तो इश्यू हो गया लेकिन उसके पैसे भी अभी तक उसके हेड में नहीं गए तो गटर योजना के पैसे उसके हेड में नहीं गए तो रोड जब फूटेंगे तो उसको बनाएगा कौन उसका पैसा कहाँ से उसका वर्क ऑर्डर कहाँ है मेरी आपसे सदन से विनती है कि आप जो वा वा उसको वर्क ऑर्डर इशू कर दिए गटर योजना के ठेकेदार के लिए तो जब तक रोड दुरुस्ती का वर्क ऑर्डर इशू नहीं होता तब तक भूमि गटर का काम चालू नहीं होना चाहिए क्योंकि बहुत छोटा शहर है बहुत छोटी छोटी गलियां हैं छोटे छोटे रोड है आप उसको खोद के डाल देंगे उसको कौन तीन साल की वो गारंटी ले रहा है उसके एग्रीमेंट में गटर योजना तो तीन साल में गटर योजना रहेगा तो पूरा अकोला तो हमारे यहाँ विकास की बहुत जरूरत है अध्यक्ष महोदय मैं मंत्री महोदय से पूछना चाहता हूँ मुझे इसका जवाब दीजिए अध्यक्ष महोदय सन्मान्य सदस्य ने अकोला महानगर पालिके हद मलनिस्तरण प्रकल्प लक्ष्यवेदी मानले है मी आपल्यामार्फत सन्मान्य सदस्यांना एवढं सांगू इच्छितो की टप्पा दोन अमृतमध्ये जी मलनिस्सारण प्रक्रिया प्रकल्प मंजूर करण्यात आलेला आहे त्याला पैसे कमी पडणार नाही याची जबाबदारी शासन म्हणून नक्की आम्ही स्वीकारलेली आहे आणि ते आ, कमी पडणार नाही परंतु त्यांच्या मनामध्ये जी शंका आहे की रस्त्याची कामं हे मलनिस्सारणाची कामं झाल्यानंतर जर ते रस्ते तुटले फुटले तर ते त्याला निधी उपलब्ध राहणार आहे का तर त्याच्यामध्ये असा एक निर्णय घेतलेला जो त्र्याऐंशी कोटी रुपयाचा डीपीआर तयार करण्यात आलेला रस्त्याचा जोपर्यंत मलनिष्ठाणाची कामं होत नाहीत तोपर्यंत रस्त्याची कामं न करण्याचा निर्णय देखील महानगरपालिकेला निर्देशित करण्यात येईल कारण सन्मान्य सदस्यांची एक भूमिका बरोबर आहे कारण ही कामं झाल्यानंतर किंवा कामं व्हायच्या अगोदर जर रस्त्याची कामं झाली आणि त्याच्यानंतर पुन्हा एकदा रस्ते खणले एक गेले किंवा खोदले गेले तर त्या रस्त्यासाठी निधी उपलब्ध होत नाही तर ऑलरेडी त्या रस्त्यासाठी त्र्याऐंशी कोटी रुपयाचा निधी हा उपलब्ध झालेला आहे त्याच्यामध्ये जिल्हा नियोजन बंद असेल त्याच्यानंतर जिल्हा नगरोत्थान मधनं असेल दलित वस्तीमधन असेल अण्णाभाऊ साठे योजनेतन असेल ते पैसे सगळे मंजूर झालेले आहेत परंतु आजच निर्देश देण्यात येतील की मलिशाच काम सुरू झाल्याशिवाय किंवा ते पूर्ण झाल्याशिवाय ही रस्त्यांची कामं सुरू करण्यात येऊ नयेत बहुत अच्छा जवाब दिया मंत्री ने बताया सब योजनाओं के तहत जो रोड उसमें काम लेकिन मेरे पास में जानकारी थी ये नगर उत्थान के अंदर से उसका कुछ पैसा वो रोड को बनाने के लिए वो दिया ये एम जो है एम जो है महानगर पालिका संचालन कर कर उनके तरफ से वो काम प्रलंबित जा रहा है बार बार उसमें त्रुटि निकल रही है तो मेरी अध्यक्ष महोदय आपसे यही विनंती है कि वो गटर योजना का काम शुरू होगा उसका वर्कआउट आपने इश्यू तो कर दिया लेकिन रोड दुरुस्ती का वर्कआउट इशू नहीं हुआ उसमें कहीं त्रुटियां हैं कहीं ऐसा ना हो मैं फिर से सदन को बताना चाहता हूँ कि ऐसा ना हो कि वो गटर में आप गटर क्यों तो पाइपलाइन डाल देंगे लेकिन उसको दुरुस्ती के लिए कुछ नहीं इसी तरह अमृत योजना के अंदर जब पानी की पाइपलाइन डाली गई तो उसमें बहुत अनियमितता बरती गई हमारे वार्डो में से जब वो गलियां पा, पा, पानी की पाइपलाइन गई तो उसको दुरुस्ती करने के लिए साल साल भर लग गया पूरी हालत खराब हो गई अब ये तो बड़ी योजना है इसमें बड़े बड़े रोड खोदे जाएंगे मेन मेन सिटी के मेन रोड जाएंगे हमारे घरों के सामने की छोटी छोटी गलियां जाएंगी पूरा कनेक्शन जोड़ा जाएगा पूरा शहर ही उधड़ के रख दिया जाएगा तो इसको दुरुस्ती करने के लिए कोई योजना अगर नहीं रहेंगी तो अध्यक्ष महोदय इसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम खड़े हो सकता आने वाली बरसात है बरसात के अंदर वो काम शुरू हुआ तो बहुत ज्यादा अकोले शहर की हालत खराब हो जाएगी मेरी फिर से सदन से विनती है कि गटर योजना एक अच्छी योजना है उसको चालू हुई मैं उनका सबका शुक्रिया अदा करता हूँ लेकिन साथ में उसका दुरुस्ती का उसके रोड का रोड के रोड दुरुस्ती का वो टेंडर निकाला जाए ताकि आकोला शहर वालों को डबल से उसको उसको लाभ लेने का उसका खुशियां मनाने का मौका मिले अध्यक्ष महोदय मी सुरुवातीला सांगितलं की योजना ह्या दोन आहेत रस्त्याच्या योजना आणि त्याची वर्क ऑर्डर आता दिली आणि ती जर काम सुरू केली आणि त्याच्यानंतर पुन्हा एकदा आपल्याला कटर खोदाईचं काम जर करायचं असेल तर त्या रस्त्याची डागडुची करण्यासाठी पैसे उपलब्ध होतील का हा सन्मान्य सदस्यांचा जो सदस्यांचा जो प्रश्न होता त्यालाच हे उत्तर आहे आणि म्हणूनच ती वर्क ऑर्डर ठेवलेली थे आहे त्याच्यानंतर सातशे सव्वा सातशे कोटीचा आराखडा देखील आपण तयार करण्याच्या सूचना दिलेल्या आहेत तो देखील डीपीआर चांगल्या पद्धतीने अकोला शहराचा तयार होईल परंतु एक मात्र मी आश्वस्त करतो की ज्या योजना सुरू करायच्या आहेत किंवा ज्या योजनांची टेंडर झालेली आहेत त्यांना पैसे शासन कमी पडू देणार नाही तरी माझा विचार स्कोपच्या बाहेरचा असला तरी मी कालच नगरविकास खात्याच्या वर बोलत असताना एक मागणी केली होती अध्यक्ष महाराज किंवा लहान लहान

चा मुद्दा या ठिकाणी मांडलेला आहे त्याचा देखील प्रकल्प अहवाल तयार करण्याच्या या प्रश्नाच्या अनुषंगाने आपले जे आयुक्त आहेत अकोला महापालिकेचे त्यांनी जवळपास शासनानं दिलेल्या विशेष निधी तरतूद मधले अठ्ठ्याण्णव कोटी रस्त्याचे काम हे या अंडरग्राऊंड ड्रेनेज मुळे थांबून ठेवले आहेत आणि ते योग्यही केलं माझी एवढीच विनंती अध्यक्ष अदे, मोदी आपल्या मार्फत मंत्री महोदयांना यापैकी जे रस्ते अंडरग्राउंड ड्रेनेज मध्ये बाधित होत असतील तेवढे सोडून बाकीचे काम आपण सुरू करण्याचे तात्काळ निर्देश देणार का सदस्यांनी मलनिस्सारण कामाच्या व्यतिरिक्त जी रस्त्याची कामं आहेत त्या संदर्भातला प्रश्न या ठिकाणी उपस्थित केलेला आहे आजच्या आज याच ठिकाणून निर्देश दिले जातील की जिथं मलनिस्सारणाची कामं नाहीत परंतु त्या रस्त्यांना पैसे मंजूर झालेत तर त्याच्या वर्कऑर्डर देऊन काम सुरू करण्याचे निर्देश आजच दिले जातील आणि सन्मान्य सदस्यांनी मागा जो प्रश्न विचारला तो सातशे पस्तीस कोटी रुपयाचा आराखडा तयार करण्याच्या निमित्तानं अकोला महानगरपालिका काम करत होती परंतु सध्या जो आराखडा आहे तो चारशे कोटीचा तयार झालेला आहे आणि त्याच्या पुढच्या प्रोसेससाठी ती शासनाकडे येणार आहे